गाइस अब हम संगलदान की तरफ मार्केट अपनी देखो गाइस यहाँ से जाते हैं। ऐसा व्यू है यहाँ से, बहुत ही दूर जाना पड़ता है। ये देखो गाइस यहाँ से जाते हैं। ऐसा व्यू है यहाँ से, बहुत ही दूर जाना पड़ता है। कैसे सुनसान इलाके से चल के हमें निकलना पड़ता है। देखो भाई कैसे जंगल से होते हुए हमें जो है निकलना पड़ता है यहाँ से। ये आज आपको हम दिखा रहे हैं गाइस, ये देखो यहाँ से हमें होते हुए जाना पड़ता है। बस थोड़ी ही दूर जो है हम अपनी चमक के धमक, ये रहा व्यू। ये देखो गाइस यहाँ पे स्टार्टिंग हमारी ऑफ रोडिंग से होती है। देखिए गाइस टोटल ऑफ रोड, यहाँ से लगातार ऑफ रोड। यहाँ से तो सिर्फ ऑफ रोड ही ऑफ रोड है। ये हमारा डेली का यहाँ से आता और स्टार्ट भी कर रहे हैं। पहली वीडियो जो अपनी है वो अपने ही रोड से मोटो ब्लॉगिंग के लिए।